आदमी का इमोशनल लव बहुत तेज़ी से उठता है, उतना ही तेज़ी से डाउन चला जाता है। शुरुआती प्रेम में आप देखेंगे लड़के ज़्यादा उत्सुक रहते हैं, हर चीज़ में डिमांड वही करते हैं, हर नया प्रस्ताव वही देते हैं, पर वो तब तक है जब तक फिजिकल इंटीमेसी नहीं बनी है। फिजिकल इंटीमेसी बनने के बाद या 2, 4, 10, 20 बार बनने के बाद बहुत तेज़ी से उनका ग्राफ नीचे आना शुरू होता है। इसलिए महिलाओं को अक्सर शिकायत रहती है कि तुम जैसे पहले थे वैसे अब नहीं है, और वो बेचारा जानबूझ के ऐसा नहीं कर रहा, उसकी नेचर वैसी है, एवोल्यूशन में उसको बनाया ऐसा गया है।